आग से बचाव के लिए कराया गया मार्ग डील। उत्तर प्रदेश के जनपद बहराइच में श्रावस्ती किसान सहकारी चीनी मिल नानपारा के मुख्य अभियंत्रण अधिकारी चंद्रमोहन शर्मा ने आग से बचाव के लिए किसान व चीनी मिल कर्मचारियों को दी ट्रेनिंग व करवाया मार्ग डील। आपको बता दें कि इस शिद्दत भरी धूप के मौसम में फसलों में आए दिन आग की घटना हो रही है। इस समस्या को देखते हुए चीनी मिल जिससे 1000 किसान जुड़े हुए हैं, इस बिंदु पर मानते हुए मुख्य अभियंत्रण अधिकारी चंद्रमोहन शर्मा ने चीनी मिल कर्मचारी व किसानों को आग की घटना पर काबू पाने की स्थिति में क्या करना चाहिए, क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, ये जानकारी देते हुए मार्ग डील भी करवाए। इस अवसर पर फायर विभाग की टीम के साथ प्रधान प्रबंध चीनी मिल प्रदीप त्रिपाठी, चीनी मिल कर्मचारी व किसान रहे मौजूद। सर, आग से बचाव के आज कुछ टिप्स दिए गए हैं यहाँ पर चीनी मिल में, तो क्या कुछ खास रहा सर? देखिए, जो जैसा आपको ज्ञात है कि हम लोग ने अभी 14 अप्रैल से 20 अप्रैल में जो अग्निशमन सप्ताह मनाया है, इसी के क्रम में हमने आज जो श्रावस्ती शुगर मिल जो नानपारा में स्थित है, यहाँ पर मैनेजमेंट से हमने जो मैनेजमेंट के सहयोग से आज यहाँ के कर्मचारियों को और जो किसान भाई हैं जो यहाँ पर गन्ना लेके आते हैं, उनके बीच में एक अग्नि दुर्घटना से रोकथाम के उपायों के बारे में विस्तृत से चर्चा की है। और इसके अतिरिक्त उनको अग्नि कांड ना हो, इससे क्या क्या बचाव करने चाहिए, और अग्नि कांड हो जाए तो उसमें किस तरह से प्रभावी ढंग से उसे निपटा जाए, इसके बारे में उनसे विस्तृत चर्चा हुई है हमारी। जैसा कि सर देखने में आ रहा, लगातार इस समय आग का टाइम चल रहा है, लगातार आगे लग रही हैं, तो क्या कुछ लोगों को बचाव करने चाहिए, किस तरह से आग पर नियंत्रण करना चाहिए? देखिए, जैसे आप जानते हैं कि हम लोग जो हमारा बहराइच जनपद है, ये जो वन बहुल क्षेत्र है, तो आजकल जो हमारे ग्रामीण इलाकों की फायर हमारे पास ज्यादा आजकल रजिस्टर्ड हो रही है। इसका मुख्य कारण है कि अभी जो खेतों में गेहूं की फसल जो है पूरी तरह से पक चुकी है, और गेहूं की फसल पकने की वजह से ईंधन जो अग्निकांडों में जो ईंधन जो है आसानी से उपलब्ध हो रहा है। तो उसके लिए हम लोग यही मतलब अपने जागरूकता कार्यक्रम बता रहे हैं, और आपके माध्यम से भी बताना चाहेंगे कि एक तो किसान भाई जो हैं उनकी अगर फसल को जितना जल्दी से जल्दी हो सके अपनी फसलों को संरक्षित करके सुरक्षित ढंग से मतलब वहां से कर ले, जितनी जल्दी हो सके अपना जो भी उसकी गुड़ाई या वो करनी होती है। उसके अलावा जब तक फसल है या उसके इसमें जो है अग्नि कांड की जो घटनाएं हो रही हैं, एक तो कुछ लोग जो धूम्रपान करते हुए बीड़ी फेंक देते हैं, इससे हो रही है। नंबर 2, जो तार वगैरह गए हुए हैं, विद्युत के तार गए, उनकी चिंगारियों से भी उत्पन्न हो रही है। तीसरा जो मेन कारण है, जो हमारे घरों में जो चूल्हे पे जो खाना बन रहा है, तो वो चूल्हे की आग को जो है या तो अनअटेंडेड छोड़ देते हैं बिना शांत किए हुए, या उसको जो है कूड़े के ढेर पे फेंक देते हैं, उससे भी काफी आगजनी की घटनाएं हो रही हैं। तो आज हमने मतलब जगह जगह हम यही जागरूकता फैला रहे हैं कि जो तो आपका जो इलेक्ट्रिक के जो तार गए हुए हैं वो प्रॉपरली मतलब कसे हुए हों, अगर कसे हुए नहीं है तो विद्युत विभाग से संपर्क करके उनको कसवा लें। अगर दूसरा अगर चिंगारी उत्पन्न होती है, चिंगारी उत्पन्न होकर कुछ आग लगती है, तो ग्रामीण जो है सर्वप्रथम आपसी सहयोग से जो है मतलब उसको बुझाने की कोशिश करें कि और 100 नंबर डायल करके जो है अग्निशमन विभाग को तुरंत सूचित करें। जब तक अग्निशमन विभाग की सेवाएं उन तक आप तक नहीं पहुंचती है, सहायता हमारी नहीं पहुंचती है, तब तक जो है उसको जो खेत वगैरह की आग होती है को रेत से या पानी डाल के इस टाइप से, या पीट के जो बीटर्स होते हैं उनकी सहायता से उसको बुझाने की कोशिश करें। और जैसी सहायता मिलेगी तो हमारी टीम 24 घंटे काम कर रही है, और लगातार मतलब हम लोग जो है इसमें अथक प्रयास कर रहे हैं। सर, आपका? मैं प्रदीप त्रिपाठी, चीनी मिल नानपारा में प्रधान प्रबंधक के पद पे तैनात हूँ। सर, आग से बचाव के लिए कभी आपके चीनी मिल में ट्रेनिंग दी गई है? किस तरह से आप लोगों का क्या, जैसे कि वर्कर हैं, आग की घटनाएं लगातार दिन प्रतिदिन बढ़ती हैं और लगती हैं आग, तो ऐसे में आपकी ओर से क्या विशेष होगा? देखिए, जैसा कि आज अग्निशमन विभाग द्वारा, बहराइच के अग्निशमन विभाग द्वारा हमारी फैक्ट्री में आकर के एक मॉक ड्रिल का प्रोग्राम रखा गया है, और उसकी अध्यक्षता हमारे CFO साहब ने करी है, और उन्होंने हमारे यहाँ सभी वर्कर एवं जो किसान भाई गन्ना लेके आते हैं उनके एवं अधिकारियों के बीच में जो अपने मूल्यवान विचारों से अवगत कराया है, उसमें आग लगने से लेकर के आग को शांत करने तक का पूर्ण विवरण उन्होंने समझाया, जिसका बहुत अच्छा लाभ इस चीनी मिल को
मिलेगा। इस साथ ही मैं ये बताना चाहता हूँ, अग्निशमन के यंत्र हमारे चीनी मिल में पहले से ही काफ़ी स्थापित हैं और हमारे सिक्योरिटी विभाग के लोग, कुछ लोग ट्रेंड भी हैं, जिसमें कभी यदि ऐसी कोई स्थिति आती भी है तो हम लोगों का पूरा प्रयास पूर्व में ही ये रहता है कि इस आग को बुझा लिया जाए। साथ ही हम तत्काल 100 नंबर डायल करके फायर विभाग को तत्काल बुलाने की प्रक्रिया करते हैं और कोशिश हमारी ये रहती है कि उसके पूर्व ही हम लोग उसको बुझाएं और बाकी जो अगर नहीं है काबू में आता है तो 100 फायर विभाग आकर के उसमें हमारी सहायता करता है, मदद करता है और इस पर हम लोग बहुत जल्दी काबू पा भी लेते हैं। जैसा कि भी सीएफओ साहब ने आपके यहाँ ट्रेनिंग मॉक ड्रिल कराया है, ट्रेनिंग दी है, तो क्या कुछ कितना आप लोगों ने सीखा है यहाँ से? आज सीएफओ साहब द्वारा दी गई जानकारी में सर्वप्रथम बिंदु यही था कि पहले तो हम लोग आग को प्रिवेंट करें, उसका प्रिवेंट रखें जिससे आग लगने ही न पाए, जिसमें मुख्य कारण ज़्यादातर यही देखा गया है कि बीड़ी या सिगरेट इस तरह की चीज़ों से ही आग ज़्यादा, हमारे चीनी मिल में बगास में ही मुख्यतः आग लगने की बार बार दुर्घटनाएं होती हैं और उसका मुख्य कारण भी ज़्यादातर रहता है उधर कोई भी वर्कर गया, उसने बीड़ी सिगरेट वगैरह अगर जलती हुई डाल दी तो उससे आग लगती है। तो इसके लिए काफ़ी फोकस किया गया है कि हम लोग अलर्ट रहें कि किसी भी चीज़, ऐसी चीज़ का फैक्ट्री के अंदर इस्तेमाल ना करें जो ज्वलनशील हो, स्वयं अपने आप में चैतन्य रहें, दूसरों को भी प्रेरित करते रहें कि हर चीज़ पे निगाह रहे, कहीं भी आग की दुर्घटना बिजली के तार से या आग के बीड़ी सिगरेट इत्यादि से या चिंगारी बॉयलर की जो निकलती है चिंगारी, उनसे किसी भी तरह की यदि उसको देखता है तो उसको तत्काल उस पर कार्रवाई की।